चुराई ले तो चलो ला तो कॉल करना ढका ढका कपड़ा ढका करे का पाइप ढका कौन आता खूबसूरत फैंसी स्टील का सामान। जी हाँ, न्यू फैंसी स्टील का सामान। उसको नहीं पता कि उसको पता है कि उधर भी घर है। क्या पता है उसको कि उधर भी घर है दो। कैसे हम लोग के और घर है उसके लिए। मम्मी यहाँ पर इतना घर बना है कि लगते लगते मेरे घर को नहीं कबूतर बाहर है कि कहाँ है? सन पपड़ी वाला ना मोबाइल ले लो। आपके अपने गांव गली मोहल्ले और आपके घर के ठीक सामने आ गए कोविरूल भैया जी लेकर सिर के टूटे हुए बालों से वो कंघी के खींचे हुए बालों से और गाड़ी की बैटरियों से। जी हाँ, मोबाइल की प्लेटों से भी ये खूबसूरत कहो झारा था हले ना मिल गया। चलो बैठो, अच्छे से बनाना। हेयर स्टाइल बहुत कच्चा कच्चा पप्पा है। थोड़ा खजूर वाला झूलेगा क्या? एक से दिखा दूँगी। ये देख रहा है बच्चे बाद में चिल्ला रहे हैं।
अरे बहुत गंदा कपूर है ना। गंदा कुत्तूर है। शादी करते एकदम नजदीक से। जब ये कुकुर बड़ा हो तब से चिड़ियानी बड़े चिड़ियानी की माँ है। तो वो भागो पहली ने अजगर अजगर के सामने मैं देखूंगा तो जाने से भी अच्छा है। का कहानी घर जाए ना। हम घरे थोड़ी ना जाएंगे। अब धोत दीदी घर ये दिखाओ नजदीक से दिखाओ एकदम नजदीक से। पहले ये मत वीडियो है। उसके बाद वो खाने के लिए कुछ नहीं बना और कुछ खाने के लिए नहीं होता ना। खाने के देखा सही है धीरे बिल्कुल सही है।
अभी सुन ढीलो है वीडियो वहाँ पे जाके बानर भाई बात दिखा कितना ढीलो ढीलो दिखा भाई कटोरा देख बैठे चाहिए दे भी थरिया ले लीजिए थरी रुक जाओ पक्का दूँ वहाँ पक्का दूँगी पड़ दो